मेरी जान, किसी के पास ईगो है, किसी के पास एटीट्यूड है। किसी के पास ईगो है, किसी के पास एटीट्यूड है, लेकिन मेरे पास तो बस एक तुम हो, और वो भी बड़ी ही क्यूट हो, बड़ी नादान हो, बड़ी ही स्वीट हो। लेकिन जैसी भी हो, मेरी जान हो तुम, मेरी जान हो तुम। आई लव यू मेरी जान। विनोद आपसे बहुत प्यार करता है मेरी जान। आई लव यू टू, बहुत सारा लव यू।